हेलो गाइस, वेलकम बैक टू अनदर मिनी व्लॉग। आज है दिवाली और आप सबको मेरी ओर से दिवाली की ढेर सारी शुभकामनाएं। गांव में फेस्टिवल की एक अलग ही वाइब होती है गाइस, तो चलो स्टार्ट करते हैं फेस्टिवल डे मेरे साथ। सुबह उठते ही सबसे पहले मैं पी लेती हूँ चाय। इसके बाद मैं चली जाती हूँ फूल तोड़ने, क्योंकि मुझे बनाने थे आज इनके बड़े बड़े हार। तो फिर मैं चली जाती हूँ मार्केट, क्योंकि मेरे को लेना था कुछ सामान। तो गाइस ये रहा हमारा कोटरंका का ब्रिज। फिर वापस आकर देखती हूँ तो यहाँ पे दीदी बना रहे थे हार और मैं इनको फूल दे रही थी अच्छे अच्छे। एक हार बन के हो गया था रेडी। भाई यहाँ ले आए थे क्रैकर्स और इनको देखकर ही मुझे बहुत डर लग रहा था गाइस। फिर दीदी स्टार्ट कर देते यहाँ पे रंगोली। घर में हो फेस्टिवल और मीठा ना बने ऐसा हो ही नहीं सकता। फिर हमने बना लिए गुलाब जामुन और इतनी देर में रंगोली भी बन जाती है। फिर मैं जला लेती हूँ दीपक और फिर हम सब करते हैं पूजा। और फिर अब बारी आती है क्रैकर्स की, तो मैं बड़ी हिम्मत रख के एक अनार चलाती हूँ गाइस। तो इसी के साथ करते हैं आज के व्लॉग को यहीं पे एंड। बाय बाय गाइस, सी यू इन द नेक्स्ट व्लॉग।